हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू मिनी ब्लॉग। आज हम लोग पूरा एकदम ज़ोर शोर से जोश के साथ निकल पड़े हैं खजूर खाने के लिए। यहाँ पे मेरे पति दिखाते हुए कि कांटों से बच के रहना। देखिए, बहुत ही सुंदर सुंदर खजूर फला हुआ है दोस्तों। इसको खोद के हाथों से तोड़ के खाने का मज़ा ही कुछ और है। देखिए, मेरे पति बहुत ही मेहनत से तोड़ते हुए खजूर को, वो भी हमारे लिए। अभी हम खजूर का मज़ा लेते हुए दोस्तों, मेरी बेटी पोज देते हुए अब हम लोग मज़े से घर जाने के लिए तैयार हैं।